₹30 से कम की प्राइसिंग में ओप्पो अपना F31 Pro स्मार्टफोन को 15 सितंबर को इंडिया के मार्केट में लॉन्च करने वाली है। यह स्मार्टफोन काफी स्ट्रॉन्ग और ड्यूरेबल होने वाला है, क्योंकि इस स्मार्टफोन में IP69 रेटिंग के साथ साथ मिलिट्री ग्रेड का ड्यूरेबिलिटी भी मिलने वाला है। यह 6.57 इंच के एमोलेड डिस्प्ले के साथ आने वाला है, जो कि 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। वही परफॉर्मेंस के लिए इस स्मार्टफोन में मीडियाटेक का Dimensity 7300 चिपसेट का प्रयोग किया जाएगा। इस स्मार्टफोन के रियर पैनल पर 50 मेगापिक्सल जबकि इसके फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेंसर मौजूद होगा और इस स्मार्टफोन में 7000 mAh की बैटरी और 80 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा। यह स्मार्टफोन MIL STD 10H मिलिट्री ग्रेड ड्यूरेबिलिटी सर्टिफाइड होगी। वहीं इसमें IP66, IP68 और IP69 की रेटिंग देखने को मिलेगी। इस स्मार्टफोन के बेस वेरिएंट 8GB रैम और 128GB स्टोरेज की कीमत ₹26,999 रखी जा सकती है।